शहर कोटली चून कियाल नूरा जांदा बबल्स ते पानी गर्म है इसकी वजह से शायद होना पे। क्या हाल है जी? बारिश हुई है रात जी, ठंड पई है पानी, फिल्टर्ड पानी वो भी ठंडा ना जोगी और जोगी मेरी शॉप ही ए मैं तू थोड़ा थला टल्ला पे सिराज जी आई जो मारे नाल मैं क्या जानदे तुसा पीछे पीछे आछो चावल लगा हुआ और इसमें कपड़े